हेलो एवरीवन, वेलकम बैक इन माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज अपने पास स्कोडा फेबिया आई है। इसमें क्या है कि पावर स्टीयरिंग रैंक में से आवाज़ आ रहा है। तो क्या प्रॉब्लम है उसे हम फाइंड करेंगे और उसे रिपेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें किस तरह का जब स्टीयरिंग को थोड़ा घुमाते हैं तब भी आवाज़ करता है, और जब हम गाड़ी रफ रोड पे चलती है तब भी रैंक में से आवाज़ आ रहा है। हमने इसका दूसरी चीज़ें होती है सस्पेंशन, इसके स्टेबलाइजर लिंक के सब चीज़ें चेक किया, सब नहीं है, फिर भी उसने सस्पेंशन बनाया, फिर भी आवाज़ कंटिन्यू है। तो मैं इसका जो प्रॉब्लम है वो आपको दिखाऊंगा और इसका सॉल्यूशन क्या है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप यहाँ पे नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस बेल नोटिफिकेशन आइकॉन, ताकि मेरे आने वाले अगले वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिलती रहे। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इस तरह से इसका स्टीयरिंग से थोड़ा भी घुमाते हैं फिर भी रैंक में से आवाज़ आ रही है। आवाज़ को आप ये सुन सकते हैं। दोस्तों, यहाँ इस आवाज़ का आज हम सॉल्यूशन करेंगे और इससे का जो प्रॉब्लम है वो भी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों, हमने इसका व्हील निकाल दिया है। हमें इसकी पावर स्टीयरिंग रैंक है उससे बाहर निकालना है। इसके टायर रोड निकाल देंगे, यहाँ से इसके लिंकेज को भी निकाल देंगे। अंदर से भी इसका बोल्ट है उसे हमें ओपन करना होगा। दोनों साइड से प्रोसेस पहले हम करेंगे। अच्छे से कवर को भी हम पहले रिमूव कर देते हैं। उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सारे बोल्ट लगे हुए हैं साइड पर, उसे हमें निकाल के लेना होगा। सबसे पहले इस टायर रोड को हम दोनों साइड से ओपन कर देंगे, जिससे यहाँ से बोल्ट है उसे खोल के यहाँ पे मार के इसे निकाल देंगे। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने इसका लिंकेज है उसे निकाल दिया है। यही प्रोसेस हमें दूसरी साइड भी करनी रहेगी। साथ में इसका जो ये स्टेबलाइजर लिंकेज है उसे भी निकाल देना है हमें। तो साथ ही में हमें यहाँ लोअर आर्म के नीचे के जो बोल्ट है उसे भी निकाल देना है। इस टायर लिंकेज को इसे भी हम निकाल देंगे, क्योंकि जो चीज़ें इस क्रॉस मेंबर के साथ लगी होगी सब चीज़ें हमें निकाल के लेनी होगी। क्योंकि हमें क्या करना है, पूरा का पूरा क्रॉस मेंबर है उसे नीचे लेना होगा। इसलिए इसके साथ सारी चीज़ें जो कनेक्ट है वो सब चीज़ें हमें निकाल के लेनी होगी, तभी हम इसे नीचे ला पाएंगे। और ऊपर से भी स्टीयरिंग को ऊपर से खोलना होगा, बाद में पूरा का पूरा असेंबली नीचे आ जाएगा। दोस्तों, हमें एक बात खास ख्याल में रखनी है, क्योंकि क्या होता है स्टीयरिंग के अंदर कॉन्टैक्ट कॉइल होती है जो फिक्स आटे इसके अंदर राउंड रख देते हैं। इधर ही कंप्लीट घूमेगा, उधर ही कंप्लीट घूमेगा। अगर उससे ज़्यादा घूमेगा तो कॉन्टैक्ट कॉइल है वो उसके कॉन्टैक्ट टूट जाएंगे, बाद में हॉर्न नहीं बजेगा, एयरबैग की लाइट शो करेगा, इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो इसे सबसे पहले हमें लॉक ही कर देना है, इसको घुमाना नहीं है। दोस्तों, स्टीयरिंग रैंक को हमें अंदर से भी खोलना होगा। तो यहाँ पे इसका एक लॉक लगा हुआ होता है, और यहाँ पे जो इसका डेड पैडल है उसको भी निकाल के लेंगे, तब इस फाइबर को हम रिमूव कर पाएंगे। तो फाइबर इसे रिमूव करने के लिए यहाँ पे ये लॉक है उसे हमें खोल के लेना होगा। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक इसका बोल्ट है, इसे लूज़ करके हमें इस रैंक को नीचे से निकाल सकते हैं। इसे लूज़ करके लेना होगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने इस बोल्ट को निकाल दिया है। तो आप देख सकते हैं हमने इस रबर को भी निकाल दिया है। इस फाउंडेशन को भी हमें रिमूव करना होगा दोस्तों, क्योंकि ये भी इसके साथ कनेक्टेड है और यहाँ से इंजन के साथ कनेक्टेड है, इसे भी निकाल देंगे। दोस्तों, अब सारे जो बोल्ट लगे हुए हैं उस सब बोल्ट को हम रिमूव कर देंगे, नीचे की साइड से, यहाँ से और यहाँ से। बाद में ये इसके मेन बोल्ट है उसे भी निकाल देंगे। दोस्तों, यहाँ जो ऊपर की साइड बोल्ट रहता है उसको भी हमें रिमूव करके लेना होगा। अब दोस्तों, सारे बोल्ट निकल जाएंगे, या इजीली नीचे आ जाएगा। तो इसका पूरा का पूरा क्रॉस मेंबर है हमने नीचे ले लिया है। अब इस रैंक को इसके बोल्ट निकाल के उसे भी निकाल देंगे। दोस्तों, ये इसकी रैंक है। और दोस्तों, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, अभी हमने क्या इसकी कॉन्टैक्ट कॉइल है उसे निकाला नहीं है। तो हमें जब स्टीयरिंग वापस से फिट करें तब इसी पोजीशन में करना होगा। तो यहाँ से आप डिस्टेंस इसका नाप लेना, क्योंकि हमें इसी पोजीशन में इसे वापस से फिट करना होगा, वरना क्या होगा कि कॉन्टैक्ट कॉइल डैमेज होने का प्रॉब्लम रहेगा। तो आपको इसी डिस्टेंस से इसे नाप ले और वापस से जब इंस्टॉल करें तब यहाँ पर इतना ही गैप रख के वापस से उसे लगा देंगे, ताकि कॉन्टैक्ट कॉइल को कोई डैमेज ना हो। सबसे पहले इसके स्टीयरिंग लिंकेज है उसे हम निकाल देंगे दोनों साइड से।
दोस्तों इस तरह से इसके स्टीयरिंग लिंकेज है उससे पहले निकाल दिया जाता है। दोस्तों इस रोड को हमें बाहर निकालना है तो सबसे पहले इसे भी ओपन किया जाएगा और इसे भी हम निकाल लेंगे। दोस्तों यहाँ से स्टीयरिंग टाइट और लूज़ किया जाता है। इसे ज़्यादा टाइट कर देते हैं तो स्टीयरिंग हार्ड हो जाता है और इसे मीडियम टाइट करने पे लूज़ रह के आवाज़ करता है और इसके बुशिंग ख़राब कर देता है। इसे भी परफेक्ट टाइट करना होता है हमें। दोस्तों इस स्प्रिंग को और इससे पहले निकाल दिया जाता है। दोस्तों हमें इसके अंदर का ये बोल्ट है उसे भी खोल के लेना होगा। तो दोस्तों इस तरह से हम इस बोल्ट को ओपन करेंगे। इसे ऊपर से डाल देंगे और यहाँ पे जो अपना जो टायर निकालने का बोल्ट है उसे लगा के खोल देंगे। तो दोस्तों इस तरह से इस बोल्ट को हमें निकाल देना है। अब आप देख सकते हैं इस तरह से पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा यहाँ से। तो अब इसे भी हम बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों इन सारी चीज़ों को हमें कंप्लीट सर्विस करके लेना होगा। सकते हैं इसके अंदर का जो है बुशिंग है वो पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से प्ले आ गया है और आवाज़ आ रहा है। तो हमें इसे रिप्लेस करना होगा। इससे पहले निकाल देते हैं। तो इसका बुशिंग है आप देख सकते हैं ये ख़राब हो गया है। इसकी वजह से क्या है कि ये आवाज़ कर रहा है, तो इसे हमें रिप्लेस करना होगा। इससे पहले इन सारे पार्ट्स है उसे भी हम अच्छी तरह से सर्विस करके लेंगे। तो दोस्तों हमने इसके रैंक को कंप्लीट कर दिया है। इसको ग्रीसिंग ब्रीसिंग करके आप देख सकते हैं इसमें जो प्ले था वो बिल्कुल चला गया है। वो बुशिंग था वो डाल दिया। दोस्तों मैं उसका वीडियो नहीं बना पाया, दूसरा काम आ गया था इसकी वजह से। तो अब हमने आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसका बुशिंग रहता है उस बुशिंग को हमको चेंज करना पड़ता है। तो ये रैंक है वो कंप्लीट हो चुकी है। उस तरह बाद में सब जगह पे इस तरह से ग्रीस डाल के इसे कम्प्लीटली इंस्टॉल कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप ये देख सकते हैं इसकी मदद से हम क्या है कि स्टीयरिंग को सेट कर सकते हैं। ये काफ़ी लूज़ भी नहीं रहना चाहिए और हार्ड भी। इसे टाइट करेंगे ऐसे स्टीयरिंग हार्ड होता जाएगा, इसे लूज़ करेंगे तो स्टीयरिंग फ्री होता जाएगा। तो इसे कम्प्लीटली हमें सेट करना होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं अभी स्टीयरिंग है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है। उस तरह से इसे सेट कर देना है। और दोस्तों हमने उसमें देखा था कि हमने वो स्टीयरिंग का जो एयरबैग के अंदर कॉन्टैक्ट कोयल है वो सब नहीं निकाला है, इसलिए हमने पहले जिस तरह से खोला था उसी पोजीशन पे इसे फिट करना होगा। यहाँ से हमने इसका जितना गैप रखा था उतना ही गैप उसे वापस से रख देंगे ताकि क्या हो कि वो वही पोजीशन में फिट हो जाए। वरना क्या कॉन्टैक्ट कोयल टूटने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो आपको ये बात को खास ख्याल में रखनी, या तो फिर उसे स्टीयरिंग खोल के एयरबैग निकाल के उसकी कॉन्टैक्ट कोयल को बाहर निकाल ले, या फिर इसे स्टीयरिंग को लॉक करके रखें और उसी पोजीशन पे वापस से इसे इंस्टॉल करें। तो दोस्तों अब हम इसके दोनों तरफ के जो स्टीयरिंग लिंकेज है उसे लगाने वाले हैं। तो दोस्तों यह है इसकी स्टीयरिंग लिंकेज जिसे हमें इंस्टॉल कर देना होगा वापस से। तो ये ख़राब हो जाता है फिर भी कार के अंदर की स्टीयरिंग के अंदर प्रॉब्लम आता है, पर यह तो क्या अभी नया ही है इसलिए इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये बिल्कुल हार्ड रहने चाहिए दोस्तों, बिल्कुल लूज़ रहेंगे तो ख़राब हो गया होगा तभी ऐसा होता है। दोस्तों हमने इसके स्टीयरिंग लिंकेज को लगा दिया है दोनों तरफ और इसको अब हम क्या करेंगे इसके ऊपर इंस्टॉल कर देंगे उसकी जगह पर पोजीशन पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ से नीचे से इसका जो बोल्ट है इसे लगा देंगे। ये है दोस्तों इसके बोल्ट है जो नीचे से इसमें फिट हो जाएंगे। दोस्तों अब ये रेडी है, इसको हम इसकी जगह पे वापस से इंस्टॉल करने वाले हैं। दोस्तों इसके पोजीशन को सेट कर देना है और यहाँ पे देख सकते हैं आप इसके अंदर वो फिट होगा तो यहाँ पे भी इसकी पोजीशन को मिला के लेना होगा हमें। दोस्तों हमें बिठाते समय यहाँ से इसे पहले साथ में बिठाना होता है, जो हमने कम्प्लीटली बिठा दिया है।
और बाद में आप देख सकते हैं हमने इसके नीचे से भी लगा दिया है। इसका जो बाकी का बोल्ट नट है उसे हम टाइट कर देंगे। दोस्तों अब इसका जो टायरोड एंड है उसे लगाना बाकी बचा है और इसके लिंकेज है उसे इंस्टॉल करना है हमने इसके लिंकेज को भी इंस्टॉल कर दिया है, उसके टायरोड एंड को भी लगा दिया है। अभी इसे लूज रखेंगे, इसे अलाइनमेंट करना होगा हमें। आप देख सकते हैं नीचे से भी कंप्लीट हो चुका है। अब इसके टायर है उसे लगा देंगे और इसका ये कवर है उसे भी हम इंस्टॉल कर देंगे।